बटुक एक अनुशासित और मेहनती भालू था जो जंगल के पास बसे गांव में रहता था। वो रोज सूरज निकलने से पहले उठ जाता था। सुबह की ठंडी हवा और चहचहाते पक्षी उसे बहुत अच्छे लगते थे। एक दिन उसने देखा कि कुछ बच्चे देर से उठने के कारण स्कूल के लिए भाग रहे थे। वे थके हुए और परेशान दिख रहे थे। बटुक ने बच्चों को पास बुलाया और समझाया कि जल्दी उठने से दिन अच्छा शुरू होता है। सुबह उठकर हम समय पर काम करते हैं और मन शांत रहता है। बच्चों ने अगली सुबह जल्दी उठने का फैसला किया। अब वे ताज़ा और खुश दिखने लगे। बटुक मुस्कुराया और अच्छी आदत की सराहना की। नैतिक, जल्दी उठने से स्वास्थ्य, समय और खुशी तीनों मिलते हैं।